क्या आपने कभी ऐसा शिकारी देखा है जो दिखने में भेड़िए जैसा हो, चाल लोमड़ी जैसी हो, लेकिन फल खाकर जीता है? मिलिए मैनेट वुल्फ से जंगल की खामोश मौत। 4 फीट लंबे पैर इसे घास के समुद्र में ऐसा ऊंचा बना देते हैं कि बड़े से बड़ा शिकारी भी पास आने से पहले 2 बार सोचता है। इसकी चाल इतनी शांत कि हवा भी रास्ता छोड़ दे और आवाज इतनी दुर्लभ कि मानो जंगल के साए चल रहे हों। ये न मांस का दीवाना है, न खून का प्यासा, इसके पेट की दुनिया फलों से चलती है। सच कहें, इससे अजीब और अनोखा जानवर शायद ही कोई हो।